नंबर 1, कपालभाति प्राणायाम फेफड़ों से बलगम और विषैले तत्व निकालता है। नंबर 2, अनुलोम विलोम प्राणायाम फेफड़ों की कार्य क्षमता और ऑक्सीजन आपूर्ति बढ़ाता है। नंबर 3, भुजंगासन श्वसन तंत्र को मजबूत और साफ करता है। नंबर 4, सूर्य भेदी प्राणायाम सांस के मार्ग को खोलता और जमाव घटाता है। नंबर 5, ब्राह्मरी प्राणायाम फेफड़ों की सूजन और जकड़न नियंत्रित करता है। नंबर 6, मंडूकासन छाती के दबाव को घटाता और श्वसन मार्ग खोलता है। नंबर 7, पवन मुक्तासन छाती और गले के बलगम को घटाता है। नंबर 8, ताड़ासन श्वसन क्षमता और लचीलेपन को सक्रिय करता है। नंबर 9, शवासन श्वसन क्रिया की थकान और तनाव घटाता है।